क्या? वैसे कहाँ मर गए थे? अरे पूछो मत यार, पार्टी खत्म हो गई। और ये क्या है? ओह ये रहा आपका हैप्पी बर्थडे केक। और ये गिलहरी, ये हमारी तरफ से फ्री। मैंने बहुत कोशिश की केक को सही सलामत लाने की, लेकिन हुआ ये कि थोड़ी सी चोट मुझे भी लग गई है। कुछ दिख रहा है? सोना डार्लिंग, एक तो ये जोकर 1 घंटा लेट आया है, ऊपर से केक का हलवा बना के लाया है। इसकी वजह से हमारे बेटे की पार्टी फ्लॉप हो गई है। अगर दोबारा ऐसी हरकत करो तो बेकार के बहाने मत बनाना। तुम अपनी गलती मान लेना। 1 मिनट, मैं बहाना नहीं बना रहा। सर, मैं सुबह देर से उठा और गोचू की तरह आपके केक पे गिर गया। बहाना नहीं था, मैं डूबते डूबते बच गया। कान खोल के सुन लो, इस केक के पैसे तुम दोगे। क्या कहा? पैसे मैं दूंगा? तो और कौन देगा? आपको शायद अच्छा